बोट मनी ट्रैक्टर। चंपानगर नाम के नगर में बावनलाल नाम का एक बड़ा धनवान रहता था। उसके अलग अलग किस्म के व्यापार हुआ करते थे। वो बहुत सारे गैर कानूनी व्यापार भी करता था। उनमें से कुछ ऐसे थे जैसे सोना चुराकर चोरी छिपे बेचना, हवाला बिजनेस, पास के जंगल से चंदन के पेड़ों को काटना, और बाकी जंगल के अलग अलग चीजों को स्मगल भी किया करता था। उस नगर के पास ही एक नदी बहती थी। उस नदी के बीच एक द्वीप हुआ करता था। उस द्वीप के किनारे से कुछ दूर एक गुफा हुआ करता था। बावनलाल अपना कमाया काला धन सबके शक से बचाने के लिए उस गुफा में छिपाता था। उसके पीछे सरकार के कुछ नेताओं का भी हाथ था। एक दिन एक मंत्री बावनलाल को फोन मिलाकर, जरा ध्यान से रहना, फिलहाल की स्थिति कुछ ठीक नहीं है। कल परसों शायद तुम पर रेड होगा ऐसा कह रहे हैं। इस बार तुम कुछ नहीं कर सकोगे, ध्यान रहे। यूं कहा बावनलाल। ठीक है, मैं सतर्क रहूंगा, कहकर फोन रख दिया। बावनलाल जंगल में चंदन के पेड़ों को काटकर उस सबको उस नदी के किनारे तक लेकर आया और अपने आदमियों से, रे ध्यान से लेकर जाओ, किसी को शक नहीं होना चाहिए, कहकर नाव में अपने चंदन के पेड़ों को डालकर अपने गुफा तक भिजवाया। एक दिन इनकम टैक्स वाले नगर में मौजूद बावनलाल के घर पर आकर रेड डाले। बहुत ढूंढने पर भी उन्हें कुछ नहीं मिला। तब बावनलाल इनकम टैक्स वाले से, तुम्हें हमेशा अमीर लोगों पर ही शक होता है। हम इतने ईमानदार होते हैं, ठीक से टैक्स भरते हैं, आपको लगता है कि हम आपको धोखा दे रहे हैं और उसी फीलिंग में रहते हो और ऐसे हमेशा सताते रहते हो। यूं कहा इनकम टैक्स ऑफिसर चुपचाप चले गया। कुछ समय ऐसे ही बीत गया। फिर चंपानगर में एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर वीरेंद्र ट्रांसफर होकर आया। एक दिन वीरेंद्र एसपी सुकुमार से, जो केसेस देखना है मुझे उनके बारे में जानकारी चाहिए। यूं कहा। एसपी वीरेंद्र को सैल्यूट करके, ठीक है सर, कहते हुए, हमारे शहर में कुछ गैर कानूनी चीजें हो रहे हैं ऐसा पता चला है, लेकिन ज्यादा इन्फॉर्मेशन तो नहीं मिला। वो केस की छानबीन करने के लिए ही आपको यहाँ भेजे होंगे। यूं कहा। सुकुमार वीरेंद्र को पूरी जानकारी दिया। तब वीरेंद्र, मैं जरूर पकड़ लूंगा, डोंट वरी, यूं कहा। एक दिन बावनलाल अपने आदमियों से, कल हमारे नदी के पास वाले रोड पर बैंक वाले पैसों का कंटेनर ट्रांसफर कर रहे हैं, उसमें जो पैसे हैं वो सब हमें लूटना है, यूं कहा। जैसे बैंक वाले पैसों का कंटेनर लेकर जा रहे थे, तब बावनलाल के आदमी उस पर हमला किए और उसमें से सारे पैसे ट्रैक्टर पर लोड करके उस कंटेनर को नीचे ढकेल दिए। वो ट्रैक्टर को चलाते हुए नदी के किनारे आकर उसके बाद नाव को सीधा करके उस पर ट्रैक्टर को चढ़ाकर दूसरी तरफ पहुंचाए। फिर ट्रैक्टर को गुफा तक पहुंचाए। कुछ देर बाद गुफा के पास हेलीकॉप्टर में वीरेंद्र अपने स्टाफ के साथ आ गया। बावनलाल और उसके आदमियों को पकड़कर बावनलाल से, अब तुम्हारा सारा नाम और पैसे तुम्हें नहीं बचा सकेंगे। अगर तुम शातिर हो तो हम सब तुमसे भी ज्यादा शातिर है। ये सब तुम्हें रंगे हाथों पकड़ने के लिए प्लान किए थे। वो सारे डम्मी नोट है, उस जाल में तुम फंस गए हो। वो कंटेनर में मौजूद नोट पर हमने जीपीएस लगाए हैं, वही तुम्हें पकड़वाए हैं। खबरदार, अब तुम्हारा खेल खत्म, यूं कहा। बावनलाल और उसके आदमियों को पकड़कर फिर जेल में डाल दिए।